नमस्कार दोस्तों। दिस इज़ माय कार सोनाटा, Hyundai सोनाटा। इसमें ना एक अजीब तरीके की साउंड आ रही है इंजन में, अगर आप सुन पा रहे हो तो थोड़ा सामने से मैं सुनाता हूँ आपको। ये टेक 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 का कुछ एक साउंड आपको सुनने में आ रहा होगा, और ये ऐसा लग रहा है इंजन के कहीं इस साइड से आ रहा है। वैसे इस साउंड की वजह से मैंने गाड़ी बहुत दिन से चलाई नहीं थी, जिसकी वजह से इंजन बे थोड़ा गंदा दिख रहा है। तो ये साउंड एक दिन मुझे अचानक से आई, उसके बाद से ये लगभग लगातार आती ही रही है। तो फिर मैंने गाड़ी भी चलानी बंद कर दी थी। मुझे लगा शायद ये इंजन का कुछ साउंड है, तो फिर मैं इसे एक सोना रोड में अपना बोश का गैरेज है वहाँ ले गया। तो वो बोले आवाज़ जो आ रही है वो आ रही है इंजन से। फिर वो बताने लगे कि इसका एक मोटा खर्चा आने वाला है। तो फिर मैंने क्या किया, मैंने YouTube में सर्च किया, ये जो टेक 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 बीच बीच में आपको आवाज़ आ रही है ना, वही वाली, ये साउंड आती कहाँ से है। तो फिर मुझे एक सॉल्यूशन मिला है YouTube से ही, जिसको मैं अभी करने वाला हूँ। एंड लेट्स सी कितना इफ़ेक्टिव है वो सॉल्यूशन। तो अगर आपकी गाड़ी में भी ऐसी एक आवाज़ आती है टेक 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 टेक, और वो साउंड अगर आपको लग रहा है इस साइड से आ रही है, तो जैसे ये इंजन रहा और साउंड अगर इस साइड से आ रही है, तो आप भी ये सॉल्यूशन ट्राई कर सकते हो। तो विल सी कि ये कितना इफ़ेक्टिव है। आइए। तो सॉल्यूशन जो है वो बहुत ही सिंपल सा है। इसमें आपको करना कुछ नहीं है। ये जैसे अभी ये है गाड़ी का टैकोमीटर जो आपको आरपीएम दिखाता है। तो सॉल्यूशन है कि आप गाड़ी को लगभग 3 से 4 मिनट तक 3000 आरपीएम से ज़्यादा में रखें इसे कंटिन्यूस, उसको 3000 से कम होने ना दे। तो लेट्स सी, अभी वही ट्राई करते हैं, फिर उसके बाद से देखते हैं कि वो साउंड गया कि नहीं। चलो लेट्स सी। एक मैं स्टॉप वॉच लगा देता हूँ। ये लगाते हैं 4 मिनट का। ये देखो, ये शुरू हो गया। हाँ, अभी इसी में रखते हैं।
अभी 3 मिनट हो गए हैं। बीच बीच में नीचे आ रहा है ये, फिर भी ट्राई करते हैं कि इसको 3000 से ज़्यादा ही रखने के लिए। ये हो गया। एक बार फाइनल 1 मिनट करके फिर इसे छोड़ देते हैं। चलो लेट्स सी कि वो साउंड आ रहा है कि नहीं। मुझे लग रहा है अभी नहीं आ रहा है वो साउंड। ये तो खैर इतना साउंड तो पहले से भी था। तो इसका रीज़न क्या है, एक बार मैं एनालिसिस करके आपको बताता हूँ कि ये साउंड आता क्यों है। तो वो मेरे नेक्स्ट वीडियो में आप देखना कि आता क्यों है। बट अभी तो ऐसा लग रहा है कि जैसे ये सॉल्यूशन ने काम किया है। एक बार मैं फिर से इसको स्विच ऑफ करके देखता हूँ कि ये काम कर रहा है कि नहीं। तो बेसिकली वो साउंड आना नहीं चाहिए। स्टार्ट करते हैं इससे फिर से। नहीं, अभी साउंड चला गया। तो आई थिंक ये सॉल्यूशन काम करता है। कल सुबह देखेंगे कि ये फिर से साउंड वापस तो नहीं आ गया। तो अगर आता है तो मैं आप लोगों को अपडेट करूँगा। बट अगर आपके गाड़ी के इंजन से भी कुछ टक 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 का साउंड अगर आ रहा है, और वो साउंड आ रहा है अगर इस साइड से, इंजन के इस साइड से अगर आ रहा है, तो आप भी ये सॉल्यूशन एक बार ट्राई करके देख सकते हैं। तो इसमें बेसिकली आपको करना होता कुछ नहीं है। आपको गाड़ी को जो है वो आपको 3000 RPM से ज़्यादा में 3 से 4 मिनट तक रखना है। तो उसका यही सॉल्यूशन है। तो अभी तक तो साउंड है नहीं, बट कल सुबह मैं फिर से देखूँगा इसमें साउंड वापस तो नहीं आ गया। जैसे अब अंदर से भी साउंड आ नहीं रहा है, आपको पता नहीं चल रहा होगा कि एक टक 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 वाला साउंड जो इनिशियली मैंने आपको वीडियो के शुरू होने में दिखाया था, तो वो नहीं आ रही है अब। तो होपफुली वो साउंड वापस ना आए। बट लेट्स सी। अभी तो ये सॉल्यूशन ऐसा लग रहा है काम कर रहा है। तो इसका जो एनालिसिस करके मैं बताऊंगा आपको कि ये साउंड आता क्यों है, और ऐसे अगर आप RPM को 3000 से ज़्यादा अगर रखो 2-3 मिनट में तो होता क्या है।
बट अभी आप बस ये ट्राई करके देख सकते हो। अगर आपके गाड़ी से भी टक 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 वाली जो आवाज़ है वो आ रही है और आपको अभी डर लग रहा है शायद वो इंजन से तो आवाज़ नहीं आ रही है, और अगर आप जाते हो किसी गैराज में तो वो तो आपको बताएंगे कि जो साउंड आ रहा है वो इंजन से आ रही है और उसमें एक मोटा खर्चा है। तो जो ये बोश का एक गैराज है सोना रोड में, वो मुझे बता रहे थे कि इंजन खोलने के ही इसके 60 से 70 हज़ार, और उसके बाद उनको पता चलेगा कि इंजन से आवाज़ आ रही है भी या नहीं। तो मैंने ये यूट्यूब में सर्च किया, उसका मैं लिंक भी अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो वहाँ से मुझे पता चला कि शायद ये आवाज़ बिना किसी खर्चे के जा सकती है। तो ये मैंने ट्राई किया, अभी तक तो ये काम कर रहा है। वो आवाज़ मुझे वापस से नहीं सुनाई दे रही है बिकॉज़ मैं परेशान हो गया था एंड फिर मेरा मन भी नहीं कर रहा था कि अब इसको इंजन को खुलवाऊं। इंजन खुलवाने के बाद पता नहीं क्या इश्यूज़ फिर से आने लगे एंड और जो मैकेनिक्स भी थे वो भी उतने कॉन्फिडेंट नहीं थे कि शायद इंजन से ही की श्योर इंजन से ही आवाज़ आ रही है। तो इसीलिए मुझे इंजन खुलवाने का मन नहीं था। बट अभी तो ये लग रहा है कि आवाज़ मतलब है ही नहीं अभी फ़िलहाल तो ठीक है दोस्तों, आपको भी अगर कभी ऐसा सिचुएशन मिले तो आप भी ये सॉल्यूशन ट्राई करना। जो आपका आरपीएम है उसको 3000 से ज़्यादा में 3 से 4 मिनट तक रखना आपको, ठीक है। एनीवेज, थैंक्स फॉर ट्यूनिंग इन, स्टे सेफ, गुड बाय।